हमारे पास 1 टन से लेके 2 टन तक के नॉन इन्वर्टर है। 30% के बिजली की बचत के साथ है। अपने घरों के नकारा एसी ला के यहाँ पे फेंक दें और हमसे चलता हुआ एसी लेके जाए। खुदारा ये पंखों और कूलर से अपनी जान छुड़वा लें। अब आपको कूलर की कीमत में एसी मिलने जा रहा है और इन आती हुई गर्मियों में ठंडी हवाओं के मजे आप ही ले सकते हैं। आप देख सकते हैं हमारे पास डॉलर्स का एसी है, ग्रे कलर का, इंडोर आउटडोर रिमोट तक आपको ओरिजिनल कंडीशन में दिया जा रहा है। 4 साल वारंटी हम आपको रिटर्न पेपर पे लिख के देंगे। इन दिए गए नंबर पे आपने राब्ता करना है, आपको मुकम्मल डिटेल और लोकेशन शेयर कर दी जाएगी।